काम लगा है मोटाई, तो अपने डाला डुला करके हमने सेट। तो ये खुल जाते हैं भाई हमारे, ये शंगल खुल जाते हैं। तो ये कर दिया हमने सेट। तो चलते हैं अब, थोड़ी देर में देखते हैं लाइन चल पड़ेगी। तो अपना ऐसे भी प्रेशर का पंगा है, तो भाई प्रेशर। तो ये देखिए भाई, और ये पूरा पॉइंट है भाई पूरा। तो बस आ गई, और भयंकर जाम लग चुका है यहाँ पे। और भाई तो भाई अपना चल पड़ा है सिस्टम। तो भाई इतना भयंकर ड्राइवरी होती है ना इनकी भी, सबसे खतरनाक लगती है मेरे को यार इनकी। ये जो मशीनें होती है ना, यहाँ पे ब्रेक मार दी इसने। अब पहले पर से तो बड़ी जल्दी लगी हुई थी यार इस उस्ताद जी को, यार बढ़िया उस्ताद जी। अब आप रुक रुक के चल रहे हो उस्ताद जी, ऐसा क्यों उस्ताद जी? तो भाई पहले ना भाई ये ढांक इतने खतरनाक होते थे, तो आप देख सकते हैं। तो पहले के उस्ताद जी ना एक दूसरे की गाड़ी निकलवाने के लिए भाई ब्रेक के मारते थे, फिर एक निकालेंगे फिर दूसरी निकलवाते थे। तो इतना भयंकर रोड था भाई। तो ये देखिए भाई, भाई जो चाबे वाले रोड में ना पॉइंट थे ना, जहाँ जहाँ पॉइंट थे पहले, जहाँ पे ये देखो सतलुज है भाई, सतलुज। और जहाँ जहाँ पॉइंट थे ना भाई, वो पॉइंट ख़त्म कर दिए भाई, पॉइंट नहीं। तो ये देखिए मित्रों, इस तरह से पहाड़ी काटनी कोई शान थोड़ी है भाई। जेएसपी वालों को सलूट है भाई, ऐसे ड्राइवरों को। तो मेरा एक टायर देखो बाहर से ही चल रहा है। चलो मैंने गाड़ी थोड़ी बहुत ही कम बधाई होगी, पर ढांक देख के थोड़ा सा। तो ये है पुल, तो शायद यहाँ पे इनका पानी का सिस्टम है ऊपर। तो आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखो यहाँ पे पानी का सिस्टम है, और यहाँ से पानी जाता होना। तो भाई पंप पे पहुँच गए आपका भाई, और अब तेल डाल रहे हैं हम। तो तेल पड़ गया अपना 150 के आसपास, और देखते हैं अभी लोड करने जाएंगे अभी। तो ये अपने सिल्लू भाई है, सिल्लू भाई राम राम। 160 पड़ गया।